6 ऐसी ट्राइड एंड टेस्टेड टिप्स जो बच्चों के कोल्ड एंड कफ में विद इन 2 to 3 डेज पूरी तरीके से राहत दिला देगी। कुछ टाइम पहले वेदिका को भी कोल्ड एंड कफ हुआ था। वो रात भर सो नहीं पाती थी, सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम होती थी, लेकिन इन 6 टिप्स को यूज करके उसे 2 से 3 दिन में पूरी तरीके से राहत नंबर 1, इसके लिए सरसों के तेल में अजवाइन और लहसुन को अच्छे से पकाना है। लास्ट में थोड़ी सी हींग ऐड करके छान करके बच्चे की अच्छे से मालिश देनी है। नंबर 2, तवे पे थोड़ा सा अजवाइन और लहसुन को रोस्ट करना है। इसकी एक पोटली बना करके सोते हुए बच्चे के पास उसे रख देनी है। नंबर 3, बच्चे को सॉफ्ट हाइड्रेटेड डाइट देनी है, जैसे कि बाजरे का राब, जिसमें बाजरा, काली मिर्च और सोट का यूज होता है और वो बच्चों की सर्दी खांसी में बहुत आराम दिलाता है। नंबर 4, बच्चे के सोते वक्त उसका सर उसके शरीर से थोड़ा सा ऊपर करके सुलाएं, जिससे कि उसे सांस लेने में तकलीफ नहीं हो। नंबर 5, बच्चे को दिन भर में 2 से 3 बार स्टीम दिलाएं। नंबर 6, बच्चों के सोने से पहले उनके बैक पर, चेस्ट पर, नेक पर, हथेली पर और पैर के तलवे पर विक्स बेबी रब अप्लाई करें। सबसे इम्पोर्टेंट, बच्चों को खूब सारा आराम करने दें और ढेर सारा प्यार करें।